सो गाइस, एक वीडियो को इंगेजिंग बनाने के लिए आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है बैकग्राउंड म्यूज़िक। लेकिन आप में से कई सारे लोग सही बैकग्राउंड म्यूज़िक का यूज़ नहीं करते हैं, जिससे उनकी वीडियो बोरिंग लगने लगती है। लेकिन बस अब आपके ये दिन आज से ही ख़त्म। आज से आपको यूट्यूब पर सर्च करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको यूट्यूब लाइब्रेरी में जाना है। सब कुछ इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ। तो जो भी मैं बैकग्राउंड म्यूज़िक बताऊँगा उसके नीचे उसका नाम रहेगा, और डिस्क्रिप्शन में मैंने एक गूगल ड्राइव की लिंक दे रखी है, जहाँ मैंने सारे म्यूज़िक की एक फ़ाइल बना रखी है। तो वहाँ से भी आप म्यूज़िक डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए सुनते हैं साउंड इफेक्ट। They run when they hear, let the thing go.